नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम परमजीत है और मैं एक हाउसवाइफ हूँ। मैं बहुत टाइम से अपनी किचन रेनोवेट करवाने के लिए प्लान कर रही थी, पर कोई भी रिलायबल सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा था। तभी मेरी एक फ्रेंड ने मुझे वुडले मॉडलर्स के बारे में सजेस्ट किया। मैंने वुडले मॉडलर से कांटेक्ट कर अपनी पसंद का डिज़ाइन फाइनल किया। वुडले की टीम मेरे घर आई, साइज मेजर किए और मेरी पसंद की किचन तैयार कर असेंबल कर दी, वो भी अपनी डेडलाइन से 2 दिन पहले। और किचन रेनोवेट करना इतना आसान हो सकता है ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं था। ना तो मेरे घर कारपेंटर का काम हुआ, ना गंदगी डली, ना लकड़ी कटने का शोर हुआ, ना ही कोई डस्ट। बस ऑर्डर किया और आपकी किचन तैयार। वुडले टीम ने मेरी नीड्स को बहुत अच्छे से समझा और उन्हें फुलफिल भी किया। वुडले मॉडलर्स के साथ मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही शानदार रहा और आज मेरे घर में हाउस वार्मिंग पार्टी है। मैं अपने आने वाली सारी फ्रेंड्स को वुडले मॉडलर से अपनी किचन रेनोवेट करवाने के लिए ज़रूर सजेस्ट करूँगी। वुडले मॉडलर किचन के साथ अब खाना बनाना हुआ और भी आसान और मज़ेदार। थैंक यू वुडले।